तो फ्रेंड्स चलिए बनाते अमरूद चाट की रेसिपी, क्योंकि अभी जो है अमरूद का बहुत ही अच्छा सीजन है और बहुत अच्छे अच्छे अमरूद मिल रहे हैं। तो सब लोग जो है स्कूल के टाइम पे जो है ये अमरूद जो है मिर्च मसाला लगा के तो सभी ने खाए। तो आज हम बनाए